एड्स के ऊपर बाद डॉक्टरों ने मुझसे पूछा तो अफ्रीका में उनको मशवरा दिया कि सिलेशिया एक लाख ताकत में दी जाए और सिलशिया वो हर किस्म के बैरूनी हमलों के ख़िलाफ़ जिसम को मुस्तैद करने के लिए इस्तेमाल होती है यहाँ तक कि अगर कोई जिसम में पुरान पुरानी गोली भी दफन हो किसी फायर किया या छर्रा रह गया हो तो जहाँ भी हो वो उसको निकाल के बाहर कर देगी हैरत अंगेज तरीक पे काम करती है जिसका कोई भी अभी तक साइंटिफिक जवाब हम पेश नहीं कर सके, लेकिन तजर्बा इतना कती और यकीनी है कि कोई डॉक्टर इसको रद्द नहीं कर सकता होता यह है कि एड्स के जो शकल है उसकी अंदरूनी बहुत बड़ी है। वो जिसम के दिफाई खुलियों के अंदर जो शक्ल पाई जाती है उससे मिलती जुलती है ये अंदर जाकर उसके दिफा के अंदर दाखिल होकर उस पर कब्जा करती है जब आप किसी दवा से एलोपैथिक हो या हो दिफाई निज़ाम को मुतहर्रक करते हैं तो जितना तेज़ी से वो सेल बढ़ते हैं उसी तेज़ी के साथ एड्स का जरासीम भी साथ बढ़ रहे होते हैं क्योंकि जैसे कोई छौनी पे कब्जा कर ले किसी फौजी निज़ाम पर काबिज हो जाए तो उस मुल्क के बेचारे के दफा की क्या शक्ल हो सकती है तो एड्स इंसान के जिसमानी दिफाही निज़ाम पर कब्जा करती है और इतनी मुशाबे है उसके कि गोया वो चोर दाखिल हो गया असल पिछाना नहीं जाता मालिक कौन है और चोर कौन है तो इस ख्याल से मैंने एक लाख समीक्षा दी कि बहुत ही लतीफ़ पैगाम है ये और मुझे ये यकीन था कि इंसानी जिसम को खुदा तौर ने शनाख्त की सलाहियत ज़रूर बख्शी हुई है जितना मर्जी कुछ और शावे हो जाए मगर इंसानी दिफा में ज़रूर ऐसी ताकत होगी कि वो पहचान ले चुनाचे उसको मैंने वहाँ डॉक्टर्स को मैंने लिखा और मैं कहा कि मुझे बताएं भी तो पहले एक डॉक्टर की तरफ से इतला मिली कि अल्लाह ताली के फजल से बहुत कामयाब रही है और बाज़ ऐसे एड्स के मरीज़ जिनके अंदर कथित तौर पर साबित शुदा बात थी वो ठीक हो गए फिर एक जरसे पर भी मैंने सुनाया था वाक़ एक ऑपरेशन के वक्त एक मरीज़ की हालत बिगड़ी तो पता लगा वो एड्स का मरीज़ है तो ये डॉक्टर बहुत परेशान हुए इन्होंने उनको याद आया कि मैंने हदायत दी हुई थी इन्होंने सिलीशिया की एक खुराक दी वो अल्लाह के फजल से बुखार सब खत्म हो गया वो सारी कम्प्लिकेशन जाती रही और एड्स की लामतें भी गायब हो गई इंग्लिस्तान में मैंने एक तजर्बा किया एक नौ ब्याहता जोड़ा था वो मेरे पास आए और उन्होंने जो से बताई मुझे शुबह पड़ा कि एड्स है शुभ का करीबन यकीन था तो मैंने उनको दवाई दी मियाँ को और मियाँ को कहा अलग मुझसे बात करना उसको फिर मैंने समझाया उसने कहा जब आपने आपके चेहरे का असर देखा था मुझे यही शक पड़ा था कि उसको एड्स की तकलीफ़ है हॉस्पिटल ने बाकायदा टेस्ट किए थे यहाँ मैंने कहा आप ये दवा इस्तेमाल करें और फिर मुझे तकरीबन एक दो महीने के बाद इतला दें कि कोई फ़र्क पड़ा कि नहीं एक दो महीने के बाद उस लड़के ने आके खबर दी बड़ा खुश था कि डॉक्टर ने कहा है कि एड्स है तो सही अंदर लेकिन उसकी शक्ल बदल गई है वो ऑफेंसिव नहीं रही वो बेज़र सी दिखाई दे रही है पहले एक्टिव हालत में थी और जैसे नींद आ जाए उसको और उसके बाद उसने इजाज़त दी कि तुम मिया बीवी वाले ताल्लुका बेशक कायम करो इस वक्त ये हालत है कि तुम्हें नहीं लग सकती अच्छा वो बड़ा खुश मैंने कहा ठीक है अल्लाह फ़ज़ल करेगा कर जाओ फिर मिया बीवी बन के रहो और अभी आने से चंद दिन पहले वो अपनी बीवी को साथ लेके आया उसका सातवां महीना है प्रेगनेंसी का और बिल्कुल ठीक ठाक है उससे मैंने हर तरह सवाल किया उन्होंने कहा मैं बिल्कुल ठीक हूँ डॉक्टर के पास डॉक्टर ने मुझे कहा था उसको शायद अभी तक नहीं पता क्या बात है कि बाकायदा हर छः हफ्ते के बाद या नहीं, नहीं उससे कम अरसे में दोबारा आके रिपोर्ट किया करो क्या कि उसने मुझे देखा है और कहता है बिल्कुल ठीक है कोई परवाह नहीं नॉर्मल डिलीवरी होगी और बच्चा बिल्कुल ठीक ठाक है तो यह एड्स का वो केस है जो मैंने अपनी आंखों से खुद देखा है और जिसके टेस्ट वहाँ के अस्पतालों में मौजूद हैं रिकॉर्ड मौजूद है और ये बात अजीब मुझे लगी है वो कहते हैं एड्स मौजूद है अंदर लेकिन निकम्मी हो चुकी है बेकार हो गई है उसके अंदर अब जर पहुँचाने का मादा दिखाई नहीं दे रहा अगर ये ऐसा होता ना होता तो वो कभी इजाजत ही ना देते मियाँ बीवी को ताल्लुक के क़्याम की और फिर ये कि वो बच्चा पैदा करे बच्चे को जायज़ा ले रहे हैं देख रहे हैं कहते हैं बिल्कुल ठीक ठाक है मुझसे जर्मनी से भी एक डॉक्टर ने खत लिख कर पूछा था उसको मैंने यही बताया कि मैं आपको बरह रास्त नहीं मैं लिखना चाहता क्योंकि बड़ी ज़िम्मेदारी की बात है लेकिन जो एम डी दोस्त है आपका उसको मैं जवाब दे रहा हूँ उसको फिर मैंने समझा दिया कि उनको कह दें कि अपनी जिम्मेदारी पर करें लेकिन जो तजर्बा करें मुझे भी बताएं फिर ताकि हमारे इल्म में इजाफा हो